पापा से कहना पानी पता से का। अरे पापा की पूंछ पे तो चूहा है, एक चल पकड़ते हैं इसको। पापा ये चूहा आपको काट लेगा। अरे ससुर के नाती है, कोई चूहा नहीं है, ये मेरी पूंछ है। अब बोल तेरे को क्या चाहिए, किस लिए आए हो तुम दोनों? पापा सिम्बा को पानी पता से खाने हैं। अरे मैं ना जा रही, मेरे को सोने दे। क्यों रे, कहाँ गया था ढोर? मम्मी मैं पापा के पास गया था पानी पता से खाने मेरे को। तेरा बाप एक बार खा लेता है तो उठता थोड़ी है, सुअर जैसा पड़े ही रहता है वो थोड़ी ले जाएगा तेरे को पानी पता से खिलाने। चल मैं ले चलती हूँ तेरे को। वो नहीं ले जाएगा तेरे को, उसको तो दारू के ठेके हुए जाने का क्या। तो बस मम्मी मैं भी चलूंगा और मैं छोला टिक्का खाऊंगा। खा लेना तू छोला टिक्का।